है पिछे देख रहे हो मेरे पिछे गड्डी का हादसा हो गया और गड्डी और जी बेडफोर्ड है वड्डा ट्रक है और ब्रेक फेल हो गई और कार जी है ना ओवरटेक के आ रही थी अचानक वो जो है ना सादम का शिकार हो गया जो है ना एक्सीडेंट हो गया खतरनाक तरीके वाला। ये एक्सपर्ट टायर वाला है और मैं मकैनिक मोहम्मद अमजद और ये वीडियो जाएगी लाइफ ऑफ मकैनिक पर, आप भी देखें। ये हालात शहर का वाक़या है। अंदर वाला सामान कटवा लो सारा वो काटते हैं। सर घटका दिया सीढ़ी वाला रिकॉर्ड करके आओ मैंने। बकर